दोस्तों अज कटाई ना जो गन्ने की कटाई का सिलसिला मुकम्मल तौर पर शुरू हो गया वाइपर नाल। अगर रोज़ा में लगा लोग जल्दी जल्दी कटाई मुकम्मल करने पे मैं क्या दोस्तों के साथ किस तरह कटाई होनी है वाइपर नाल। माशाअल्लाह जी मुकम्मल कटाई ना सिलसिला शुरू हो गया वाइपर नाल। चोर मुकाम पर कटाई का सिलसिला शुरू वाइपर में मजदूरों की कमी है। वाइपर लाई कटाई नाल भी गड्डियां बनने वाले मजदूर भी कोई नहीं लभने पे जनाब अली चौधरी शहीद साहब गड्डियां बनने पे आपको नाल इन्होंने अंकल भी लगे हुए इंग्लैंड तो आए न। अगर मैं उन्होंने पूछा तो आखिर 40 साल तो बाद मैं जिम्मेदारी माशाअल्लाह मामू जैब शहीद ने मामू जैब जनाब 40 साल के बाद आने जिम्मेदारी गड्डियां शड्डियां बदियां जबरदस्त गड्डियां बनने वाले कहना मजदूर बिल्कुल ही कोई लगे और सरनामी माड़ा तो पर लगा हुआ है इधर। जी जी हाँ वही पर हाँ हाँ वो तो पर लगा माशाअल्लाह। हमसे बहुत सारे गड्डियों बनने पे ज़बरदस्त बहुत खूबसूरत। माशाअल्लाह जी कटाई मिनटा च हो जानी है वाइपर नाल रोला गड्डियां बनने मजदूरों की शार्टेज है। हमारे सरनामी है जनाब वही साहब अपनी गड्डियां बनने पे इन्होंने वालद साहब जनाब मेहनत करने पे माशाअल्लाह अल्लाह कामयाब करे। मजदूरों ना रोला कोई लगे थाना लोग कपड़े दे बाकी ज़्यादातर जमीन जनाब वाली कणक हाले उस तरह खलतियां हुई बस हूँ इसने वाले जो दिहाड़े होने कि 2 दिनों बड़ा तेज़ी नाले वाइपर नाल सफाइयां हुई जैसन क्योंकि अगे माह रमज़ान सिर चढ़िया वा इस पहले लोग मुकाना चाहते। ये जमीन जनाब वाली
तकरीबन डेढ़ घंटे ज़्यादा ही है तो इस अद्धे घंटे के अंदर पार करी हुई आइए बस दरमियान ही रहेगी बाकी सारी कटाई मुकम्मल करी हुई हूँ एक घंटे दो त्रै लाई तो जने त्रै चार जनियाँ खड़ियाँ बन अपनी मेहनत करते हैं कटाई की जरा है वाइपरा ना कोई नहीं टाइम लगना रबड़ी होना मिनटा सेकंड दोस्तों उम्मीद करना कि वीडियो सबकी पसंद आती है इंशाअल्लाह अगली वीडियो जो सी मुलाकात अल्लाह सुनने वाला है।